घड़ी दियां सुइयां ते 5:00 दो मिनट हो चुके ने। जिन्हें भी दर्शक आए ने उन्हों का हार्दिक स्वागत। गल्लां बहुत निकलने वाली हैं पर जिहड़ा मुखातिब होकर तुहानू जिहड़ियां कुछ गल्लां ने सांझियां ने दिलां दी सांझ पाउण दे लई ओ मेरे ख्याल में थोड़े देर तो बाद आप शुरू करेंगे। कई संस्थावां ने इत्थे अलग अलग जिहड़ियां पंजाबी लई काम करदियां ने, लैंग्वेज लई काम करदियां ने, साहित लई, लिटरेचर लई, नाटक लई, ललित लई, कृत लई जां कला जिहड़ियां होर बनगियां ने उहनां लई काम करदियां ने। असीं निक्की जिही शुरुआत कीती आ, निक्का जिहा स्टूडियो बनाया तां कि जिहड़ा आर्ट आ ਉਹਦੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮਾਧਿਅਮ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਚਾਹੇ ਐਗਜੀਬਿਸ਼ਨ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ, ਪੇਂਟਿੰਗ ਹੋਣ, ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫੀ ਹੋਵੇ, ਦਸਤਾਵੇਜ਼ੀ ਫਿਲਮ ਹੋਵੇ, ਕਲਾ ਫਿਲਮ ਹੋਵੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸ਼ਾਰਟ ਫਿਲਮ ਹੋਵੇ, ਡਾਕੂਮੈਂਟਰੀ ਹੋਵੇ। ਕਲਾ ਦੀਆਂ ਬੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੰਖੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਸ਼ੋਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਤ ਸਕੂਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਾਇਰਾ ਹੈਗਾ, ਜਿਹੜੀ ਮਨ ਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨੂੰ ਰੂਹ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਭਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਭਗਵਾਨੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਲੋਕ ਨੇ, ਫਿਲਮ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇੰਟਰਨੈਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈਗਾ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਮਾਨਸਿਕ ਅਵਚੇਤਨ ਮਨ ਨੂੰ ਘੇਰ ਰੱਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਦਾਇਰੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਿਮਟ ਰਹੇ ਨੇ। ਖੈਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੋਰ ਸੰਖੇਪ ਕਰਾਂਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਮੇਲੇ ਦੀ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੈਂ ਬਰੀਫ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਦੱਸਦਾਂਗਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। 1936 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ 70 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮੇ ਦੇ ਕਦਮ ਨੂੰ। 70 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੀ ਖੋਇਆ, ਕੀ ਪਾਇਆ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਰੰਗ, ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ, ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿਰਦਾਰ, ਜਿਹੜੇ ਅਸਲ ਸਾਡੀਆਂ ਵੰਨਗੀਆਂ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਮਾਸ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਿਨੇਮੇ ਨੇ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਜਿਹੜਾ 40 ਤੇ 50 ਦਹਾਕਾ ਸੀ ਲਾਹੌਰ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਸਿਨੇਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਵੰਡ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਇੰਡਸਟਰੀ ਬੰਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੀ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਸੀ, ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਕ੍ਰਿਤ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਪ੍ਰਿਥਵੀ ਥੀਏਟਰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੇ ਤੋਂ ਪੁਰਾਣੀ ਪੇਂਟਿੰਗ ਫੋਟੋਗ੍ਰਾਫ ਦੇਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਰਿਕਾਰਡ ਦੇਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਰੈਕਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਸ਼ਿੱਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਡਰਾਮੇ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਰਾਮਲੀਲਾ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਚਾਹੇ ਹੋਰ ਡਰਾਮੇ ਹੋਣ, ਉਸ ਤੋਂ ਵਿਕਸਿਤ ਹੁੰਦਾ ਫਿਲਮਾਂ ਦਾ ਰੂਪ ਲਿਆ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਅਜੋਕੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਫਿਲਮਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਸੱਚਮੁੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿਰਦਾਰ ਨੇ ਉਹ ਚਾਹੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਹੋਣ, ਉਹ ਸੱਚਮੁੱਚ ਉਦਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਕੀ ਅਸਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਨੇਮਾ। ਖੈਰ ਇਹ ਸਭ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਫਿਲਮ ਫੈਸਟੀਵਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗਾ ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਜੀ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਕਲੱਬ ਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਸੰਸਥਾ ਬਣਾਈ ਹੈਗੀ ਆ, ਹਜੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈਗੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਪੁਲਾਂਘਾ ਪੱਟਣੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇਣ ਦੀ, ਕੁਲਵਿੰਦਰ ਜੀ ਪਲੀਜ਼। ਪਹਿਲੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਪਹਿਲਾ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਲਮ ਮੇਲਾ ਜਿਹੜਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਫਿਲਮ ਮੇਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਂਬੇ, ਜਰਮਨੀ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਇੰਗਲੈਂਡ, ਨਿਊਯੋਰਕ, ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ, ਸਾਰੀ ਥਾਵਾਂ ਦਾ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਲਮਾਂ ਆਈਆਂ। ਇਸ ਸਟੂਡੀਓ ਦੀ ਸਥਾਪਨਾ
सेवा जेड़ा हैगा बड़ी वड्डी कोशिश है सुखी बात होने उन्होंने इस स्टूडियो जिमें साड़ी झोली पा दिता क्या मेरे जी दस मेरे मन के दिन का फ्लैट पर सामने लग गया पे आ थान आ इन चलाओ कम्यूनिटी के फायदे लिए छोटी गैदरिंग हो गई वड्डी गैदरिंग हो गई चाहे किसी भी आर्टिस्टिक संस्था की जी गैदरिंग हो गई उन्होंने रेंट पर थान ना देखना पड़े उन्होंने लाइब्रेरियाँ ज होर बूहे ना खड़काने पैन ज थोड़ी बहुत लीस ना देना पवे सो उस सारे संस्थावान एक मंच से इकट्ठा करके उन्होंने ये अपना थान ये अपनी डोर अपना दरवाजा जो मर्जी की खड़का सकते हैं उन्होंने कोई अपनी पोइट्री नाइट करनी होगी थिएटर की डिस्कशन करनी हो कभी भी आके सू कह सकते हैं कि सू असं भी बंद ने इकट्ठे होना है सभी जगह चाहिए कि साड़ी को जी है वो बिना कॉस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट इतने अपना मीटिंग कर सकते हैं जिन्हें रंगा च सुपने सुपने छंगारे अख खुली थानू देख रही हाँ मां बोली मेरे दिशा मां बोली के दिशा दुपट्टे से होर वजूद की शांत है मां बोली ने तेरे धियां पुत्रां ने इस पहली कोशिश में साढ़े वाहेगुरु साढ़े राम ते साढ़े अल्लाह दे अप्रैल का महीना पंजाब के इतिहास का बड़ा ही महत्वपूर्ण महीना है इस महीने की 13 तारीख जब का प्रदेश की भाषा कहते हैं संग्रांद वाले दिन दसवीं पिता ने सानू सिंह ते कौर बना एक केसरी निशान साहब की स्थापना करके एक पंथ दे स्टूडियो 7 की सुखी बॉय नोटिस वालों बहुत निघिया हार्दिक बधाई विसाखी दे श्री गुरु अंगद देव जी ने सी महान देन है सू सा वर्णमाला तय की जिसका सदका अस अपने विरसे में लिखती रूप में सामभ के कौम के समर्पण करने योग हो उत्ते ही व्यक्तिगत तौर पर अपने जीवन के सफर लिखती रूप के फिल्मों के रूप में पढ़ते उपर बुरे ही उत्पादित तरीके प्रगट कर दर्शाने सफल हो साढ़े को बड़े ही तीखे के कलात्मक दिमाग हैं जिन्हों की योग्यता का सदका दसदे जी तो छोटिया वर्गी फिल्मों के नाम है जिंदगी के हर रोज के हासे खुशियाँ रंगीन सफर के नाम हर रोज का समाजिक संघर्ष चाहे वह फैमिली कट्ठे रखने का हो चाहे वह सवेर तो तकाल ताई समाजिक रीति रिवाजों कदर कीमतों में सामभना समाजिक जिम्मेवार काम हो काम जो है आठ फिल्मों के थ्रू दिखाया है ये जो पहला मां बोली अंतरराष्ट्रीय फिल्म मेला है इसे ही निरंतर परिवार की एक कोशिश है इसे ही निरंतर परिवार का एक हिस्सा है पंजाबी मां बोली दयानी साडे विरसे में कलात्मक रूप में पर्दे के सारे के समक्ष करने की एक कोशिश है चाहे कोई किसी भी माध्यम के नाम संबंध रखता हो चाहे वह चित्रकारी होलाकू फोटोग्राफर होडियोग्राफर हो फिल्म के नाम जुड़िया हुई संस्थाव हो छोटा बड़ा ग्रुप हो सारे एक मंच है स्टूडियो है इसे ही कोशिश का एक बड़ा हिस्सा है साडा भविख साडे बच्चे साडा विरसा तो साडे विरसे की संभाल तो अगली पीढ़ी में उस संभाल सेज देना अपनी विरासत की संदूकड़ी उन्होंने सामने खोल के रखना पीढ़ी दर पीढ़ी गां से गां संभाल के वारसा की भाव तो उन्होंने सुखापना का काम स्टूडियो है थैंक यू महानी सुखी भाई
ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਅੱਜ ਆਏ ਹੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੀ ਇਸ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਜਾਬੀ ਕੌਮ ਫੈਸਟੀਵਲ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸੇਵਾਦਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਜੀ ਹਨ। ਕੁਛ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਨ ਦੀ ਖਾਸ ਸੀ ਉਹ ਪੂਰੀ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀ, ਸੋ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਸਹਿਯੋਗ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੰਖੇਪ ਵਿੱਚ ਦੱਸੂੰਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਟੀਮ ਕਰਨਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨੋਰਥ ਹੈ ਵੈਸੇ ਨੈਚੁਰਲੀ ਮਾਮੋਲੀ ਦਾ ਵਧੀਆ ਉਹਨੂੰ ਵਧੀਆ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਉਸਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਉੱਚਾ ਚੁੱਕਣ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੋ ਯਤਨ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ। ਵੈਸੇ ਕੰਮ ਕਹਿੰਦੇ ਇੰਨੇ ਔਖੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜੇ ਮਨ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਪਰ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਮਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੈਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਲ ਡੇਢ ਸਾਲ ਤੋਂ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੁਪਨਾ ਸੀ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਹੋਏ, ਸਟੂਡੀਓ ਹੋਏ, ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰੇ ਹੋਣ, ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਟੀ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ। ਤਾਂ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਅਸੀਂ ਹੋਰਨਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਾਂ ਹੋਰਨਾਂ ਚੈਨਲਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਦੀ ਸੋਚ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬੜੀ ਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਆ, ਰੱਬ ਨੇ ਆਪੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਹੀ ਕਰਤਾ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਵੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹ ਉੱਪਰ ਵਾਲੇ ਦੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਕਹਿੰਦਾ ਹਾਂ। ਤਕਰੀਬਨ 7-8 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਇਹ ਵੀ ਓਪਨਿੰਗ ਹੋਈ ਆ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਦੀ। ਮੈਂ ਵੈਸੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ 7 ਵੀਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਉਹ ਲੋਕ ਆਉਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੁਪਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਆ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਦੇ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕਰਮ ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਨੇ। ਸੋ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਮੇਰਾ ਵੀ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਯਤਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਆਪਾਂ ਰਾਹ ਮਿਲ ਕੇ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਵੈਸੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੀ ਸੰਕੋਚ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਦਾਇਰੇ, ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੀ ਦੀ ਬਹੁਤੀ ਇਨਵੋਲਵਮੈਂਟ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਪੰਗਾ ਪੈਂਦਾ ਮਨੀ ਦਾ ਹੀ ਪੈਂਦਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ ਪੈਸੇ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਾਲ ਹੀ ਲੰਘਦਾ ਦੂਜੇ ਸਾਲ ਉਹਦਾ ਕੁਛ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਐਤਕੀ ਮੈਂ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਆਇਆ, ਮੇਰਾ 14ਵਾਂ ਟ੍ਰਿਪ ਸੀਗਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ, ਉੱਥੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਵਾਲੇ ਕਾਰਜ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਤੋ ਇੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਂਗੂ ਸਾਰੇ ਵਲੰਟੀਅਰ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਦੋ ਦਮੜੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਲਾ ਲਈਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਰੌਲਾ ਪੈਣ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਕੋਈ ਚਾਂਸ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਆ। ਸੋ ਆਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਲਿਖਾਰੀ ਨੇ, ਕੁਛ ਹੋਰ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਵੈਸੇ ਪਬਲਿਕ ਪਲੇਸ ਹੈ, ਇਹਦੀਆਂ ਡੋਰਾਂ ਐਸ ਬਿਸ਼ਕ ਛੋਟਾ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਵੀ ਇਹ ਛੋਟਾ ਹੈ ਸਟੂਡੀਓ। ਲਿਖਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿ ਕੇ, ਕੱਲ੍ਹ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸਾਡੇ ਸੌਕਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੋਚਾਂ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨੀ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਹੀ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਵੀ ਯਾਰ ਉਹ ਵੀ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀਗਾ। ਸੋ ਇਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਸਾਰਿਆਂ ਲਈ ਫਰੀ ਆ। ਫਿਰ ਮਗਰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਮਨ ਜੁੜਿਆ ਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਰੰਗੀ ਬਣੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੇਤੀ ਇੰਟਰੋਡਿਊਸ਼ਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰਾਂਗੇ। ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਨੌਲੇਜ ਵਾਲਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਮੁੰਡਾ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆ। ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵੀ ਬਣਤ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਰੰਗੀ ਨਾਲ ਸੈਟਅਪ ਹੋਈ ਦਿਨ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਉੱਧਰ ਆਪਾਂ ਗਾਣੇ ਵਜਾਉਣ ਵਾਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਗਾਣੇ ਵਜਾਉਣੇ ਸਾਡੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਚੀਜ਼ ਨੇ, ਪਰ ਸਾਰੇ ਗਾਣੇ ਵਜਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਭੱਲੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ? ਉਹ ਇੰਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਜੇ ਵਧੀਆ ਵਧੀਆ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹ 10 ਮਿੰਟ ਦੀ, 8 ਮਿੰਟ ਦੀ, 7 ਮਿੰਟ ਦੀ ਕੋਈ ਮੂਵੀ ਬਣਾ ਕੇ ਵਾਇਲੈਂਸ 'ਤੇ ਲਾ ਲਓ, ਡਰੱਗਸ 'ਤੇ ਲਾ ਲਓ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਪਾਸੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਆਉਣਾ ਉੱਤੇ ਬਣਾ ਲਓ, ਸ਼ਾਇਦ ਆਪਣੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਇਸ ਯਤਨ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਣ ਜਾਏ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਂ ਬਹੁਤਾ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ, ਜੋ ਆਪਾਂ ਬੜਾ ਕੁਛ ਦੇਖਣਾ ਹੈ, ਲੰਬਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ।
चलो थानू एक बार फिर सारे बहुत बहुत जी आई एम वेलकम एंड प्लीज साडे नाल जुड़े रहो एंड आई एम वेरी श्योर केंद्र देश घर के ना उसे रब बसता है सो प्लीज थैंक यू वेरी मच सो टॉक टू लेटर सब तो पहला तो मैं खालसे के जन्मदिन की विसाखी सारे हथा बधाई दिता तो आज ही जो अपना पहला अंतरराष्ट्रीय मां बोली पहला अंतरराष्ट्रीय पंजाबी फिल्म फेस्टिवल है तो उसकी अपनी शुभ इच्छा पेश करता हूँ बहुत सोहना कहा सू बड़ी माण है इदा पटवाते सजना पर मैं तुम एक एग्जाम्पल दसदा कि सानू असी जब पंजाबी का फंक्शन करते हैं तो कुछ पैसा की जोड़ होती है क्योंकि अस सारे वॉलंटरी हैं तो बच्चों इनाम देने होंगे कई बार खान का रेंट देना होंगे रिफ्रेशमेंट वगैरह तो मैं सुखी को फोन किया भी सुखी $500 जो तुम दे रहे हो तो कहते कोई गल नहीं तो तुम मेरे ना गल कर लो एक हफ्ते के बिच बिच $500 का घर मेरे चेक मेरे घर तो सुखी बहुत बहुत धन्यवाद कि दानी इतों भी कोई बदन फुलन और सू बहुत माण है कि जिस तरह तुम सारी कम्यूनिटी की मदद कर रहे हो और जरा अपना स्टूडियो आज बहुत ही चंगी गल अपनी कम्यूनिटी की क्योंकि इदा की फैसिलिटीज बहुत घट आ जिते आप कट्ठे होकर विचार विकल्प कर सके जो फंक्शन कर सके इस ही मैं पंजाबी फिल्म क्लब सरी को भी बधाई देनी चाहना और उन्होंने धन्यवाद भी करना चाहना कि जी उन्हें कोशिश की हमला मारे पंजाबी फिल्मा जगनैब ने दसिया बड़े चिर तो चल रही हैं हम तो खासकर तरक्की है पंजाबी फिल्मों की बहुत पॉपुलर है और कभी क्वानिटी नहीं बल्कि क्वालिटी भी बहुत सोहनी हो गई पंजाबी फिल्मों की बड़ा सानू जो खुशी होंगी है जब पंजाबी फिल्म को अपनी इतने आँदी है और देखते हैं क्योंकि अपने एक्टर एक्ट्रेस डायरैक्टर म्यूजिक एवरीथिंग जिन्हें सोहना इनाम किया बड़े स्टैंडर्ड पर आ गया सो इसलिए भी मैं पंजाबी फिल्म क्लब सभी वाले बधाई देना तो जिदा बहुत सोहनी गल है और शुभ इच्छा पेश कर सरी अपने 94,000 पंजाबी है जो 2006 2011 सक्सेस होया और पंजाब तो बाद सरी एक ऐसी कम्यूनिटी आ जिथे सारे तो ज़्यादा पंजाबी वसते हैं 94,000 तो जो सेंसस के मुताबिक ही आ लेकिन साडा ख्याल आ कि घट्टो घट 30-35,000 होर ऐसे होने जिन्होंने लिखा भी नहीं अपना इन कई बार कॉल कर जाते हैं कोई बंदा देश में रहा है कोई क्या आया तो सेंसस का इस करके टोटल कैनेडा में सू बड़ी माण की गल है कि इस वेले 460,000 पंजाबी ऑफिशियली पर मेरा ख्याल है कि हाले 1.5 लाख के करीब होर पंजाबी जिन्होंने लिखे हैं लिखी थी पंजाबी सो पंजाबी हम तीजे नंबर पर आ गई है कैनेडा उस दिन सू बहुत माण है दुनिया के यूनाइटेड नेशन ने यूनैसको ने 6,900 जवाना रैकगनाइज की है जिन्होंने पंजाबी का 10 नंबर है टॉप से तो वह भी सू बहुत माण वाली गल है 160 मुल्क 15 करोड़ तकरीबी वस गए और पंजाबी लैंग्वेज एजुकेशन एसोसीएशन असं पिछले 20 साल तो यह काम कर रहे हैं पंजाबी प्रमोट करने की अपनी माँ बोली जोड़ने की और सू बड़ी खुशी है कि सू कामयाबी भी बहुत हुई है इस वेले काफ़ी स्कूलों में वैनकूवर सरी न्यू वेस्टमिनस्टर एबर्सफोर्ड बर्नबी इन स्कूलों पंजाबी चल रही है UBC पंजाबी तीन चार अपने फर्स्ट ईयर सैकेंड ईयर थर्ड ईयर पंजाबी लिटरेचर क्लासा इतने क्वांटम पॉलीटेक्निक यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ फ्रेजर वैली इन्हें पंजाबी बहुत चल रही है और दूसरी असी कम्यूनिटी दो लैवल डिपली है काम कर रही है एक तो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटिया से दूजे कम्यूनिटी में असं चाहते हैं कि जिते भी अपना बिजनेस आ वो पंजाबी इंग्लिश ना पंजाबी भी साइन हो अपनी माण बढ़ा और देखा जाए
जलंधर नालों सरी में ज्यादा पंजाबी सही एक असी रिसर्च की यंग मैन गया जलंधर प्रोग्राम अलिया पिक्चर वगैरह तो इतने आके असं दिखा रहे किसी एक फंक्शन भी जलंधर से इनिया पंजाबी साइन जी सरी तो यह सू बहुत माण वाली गल है और जो भी मैं जमुना हर बार हर साल इंडिया में ट्रिप लग जाता मैं एक दो मिनिस्टर भी मिलता खासकर जी एजुकेशन संबंधित आ उन्होंने मैं यही कहना हूँ भी उन्होंने भी कोई ना कोई प्रेरणा चाहिए आ भी असं हजारा मील बैठे पंजाबी लिए इन्ना प्रगट कर रहे हैं तुम्हें पंजाबी का जो गढ़ होना चाहिए जो घर होना चाहिए उसे पंजाबी का की हाल हो रहा है और बड़ा तरस होंगे कि जब साढ़े बच्चे स्कूल में पंजाबी गल भी नहीं कर सकते क्योंकि कई बच्चे स्कूलों की ऐसी पॉलिसी आ जो पंजाबी बोलते बच्चे उन्होंने सज़ा मिलती है तो बहुत बहुत ही दुख वाली गल है पर एनीवे आप कोशिश करी जाने असी एक किया सर्वे अपने स्कूलों कॉलेज यूनिवर्सिटियां गुरु घर और खालसा स्कूलों में इस वे कलियोर मैल भी बच्चे 10,000 के करीब बच्चे नौजवान पंजाबी पढ़ रहे सो सू बड़ी खुशी की गल है ज़्यादा इदा के आंकड़े सारे को आते हैं तो पिछले जो मैं हर धारीवाल का गल की वो है अपनी सैनिक फ्रेजर यूनिवर्सिटी साउथ एशियन एडवाइजरी कमेटी है यूनिवर्सिटी की तो मैं हर को कहा मैं क्या भी हर कोई अपना जो सनी सेंटर आ सैनिक फ्रेजर का भी पंजाबी की कोशिश करिए क्या श्योर वो तो एंड्रू पैटर ने गल की तीन हफ्ते हुए अभी मिले एंड्रू पैटर ना तो उन्होंने एक्सप्लेन किया साधु मैं हर तरह ने असी बे की चाहिए असी तीन चीज़ा उन्होंने कही एंड्रू पैटर में यूर वेरी रिसेप्टिव क्या भी श्योर मैं एग्री करता क्योंकि पंजाबी जी सरी आ कैट की बैटर प्लेस फॉर पंजाबी फैन नो एनीवेयर तो असी तीन चीज़ा उन्होंने कही एक तो उत्तर पंजाबी क्लासा शुरू हो जिदा फर्स्ट ईयर सैकेंड ईयर थर्ड ईयर जिम्मे भी है दूजे साढ़े पंजाबी टीचर की बहुत घाट है हम जो अपने नौजवान पढ़ा पढ़ रहे हैं वो मोस्टली साधु के पढ़ाए हुए हैं पंजाबी यूबीसी फर्स्ट ईयर सैकेंड ईयर थर्ड ईयर पंजाबी ले है तो असी चाहते हाँ तो सरपंच पढ़ा उत्ते असी चाहते हैं कि साढ़े होम ग्राउंड टीचर इतने के हो तो उसलिए असी एंड्रू मैं कहा भी असी चाहते हैं साढ़े नौजवान जी उन्होंने पंजाबी डिग्री मिले पंजाबी टीचिंग का भी प्रोग्राम इतने सामने फिर क्योंकि थोड़े को रिसोर्स रह गए और साढ़े को बच्चे है साढ़े को नंबर है और तीजा असी क्या जिससे थोड़ी सारे की जोड़ है खासकर सुखी वर्ग के दानिया की असी स्टैबलिश करना चाहते हैं सैमल फेजर चेयर पंजाबी लैंग्एज पंजाबी लिटरेचर तो पंजाबी कल्चर वो टू बैड है जी यूबीसी चेयर कंट्रोवर्सी आ गई असी उस कंट्रोवर्सी नहीं पाना चाहते असी इस करके तिना लाइनों में रखना चाहते हैं पंजाबी लैंग्एज लिए पंजाबी कल्चर लिए और पंजाबी लिटरेचर सो इस बारे सू कोई किसी पास हो असी कम्यूनिटी भी अप्रोच करा अपील करा क्योंकि उन्हें फंडिंग भी आप चाहिए कुछ यूनिवर्सिटी कंट्रीब्यूट करो कुछ आप करिए कम्यूनिटी वालों सो योजे साइनो सब जो प्रपोजल आ और उम्मीद है कि आप कामयाब होवे अपनी कम्यूनिटी इस वे वाहगुरु की कृपा आ बहुत जनरस कम्यूनिटी आ बहुत पावरफुल कम्यूनिटी आ और असी बहुत आशावासी आशावादी इस बारे तो अखीर में फिर मैं पंजाबी फिल्म क्लब न सुखी बात उन्होंने सारे बहुत बहुत बधाई देता हाँ और तुहाडा भी सारे का बहुत बहुत धन्यवाद मेहरबानी सब तो पहला तो बहुत साखी साथी सब बधाई है तो बहुत सारी गल् कही चुकी मैं कोशिश करा भी वो गल् मैं रिपीट ना करा पर मैं वो सहमत आ सी मेरा एक हैकू है महली बैठा रोवे कुली बैठा गावे जो दुद्ध भावे बात सुखी वाट तो नवनप्रीत रंगी
उन्होंने शाबाशी है इस चीज़ की। सुखीवाल जी ने कहा कि मैं तुहानू एक छोटा जहा एक हाल दिता, बहुत ही छोटा जहा हाल, छोटे की गल नहीं, थोड़ा दिल तो साढ़ा वैनकूवर जिड्डा वड्डा, थोड़ा गल दिल की है भी किड्डा वड्डा थोड़ा दिल आ। इतने बहुत सारे लोग बैठे है जिन्हें बिल्कुल कुछ भी नहीं कर रहे, उन्होंने को समर्था बहुत ज़्यादा है। तो सानू यह है भी जिवें पंजाबी की कहावत आ भी खरबूजे देख के खरबूजा रंग पड़े, तुसीं शुरुआत कर दिती आ एक खतरे वांग जिहड़ा बदल दे विचों पहला कहिंदा मैं कुरबानी दूंगा, ते तुसीं अज इह काम की शुरुआत कर दिती आ। गल्लां तां असीं बड़ियां करदे आ भी असीं पंजाबी दे लई आह कर रहे हां, इनडायरैक्टली तां असल दे विच इह पंजाबी साडे लई ज़्यादा काम कर रही आ। जे असीं इहदे लई थोड़ा जिहा करदे हां तो कितों वध गिणती दे विच गुणा करके सानू उहदा रिटर्न दिंदी आ। सघेड़ा साहब जहाँ असीं इत्थे जिहड़े कम्यूनिटी दे विच काम करदे हां असीं बड़ी चंगी तरह जाणदे हां, असीं उन्हां पंजाबी साहित नूं जां पंजाबी बोली नूं इत्थे दित्ता नहीं जिद्दां इस बोली ने सानू रिटर्न दे विच दित्ता। सो जिहड़ी आत्मक शांति आ जां किसे करे काम की संतुष्टि आ, इस तों वड्डा मेरा ख्याल कोई इनाम नहीं हुंदा हैगा। अज जिहड़ा खेतर इत्थे थोड़ा जिहा पछड़िया होया सीगा वैनकूवर जां लोअर मेनलैंड एरिए दे विच, उस दी भरपूरती जिहड़ी आ नवप्रीत रंगी ते सुखीवाल उन्होंने कर दिती आ। अज बलदेव गिल वर्गे जां गिल साहब वर्गे इहो जिहे चेहरे एक जगह दे उत्ते इन्हां ने इकट्ठे कर दिते ने, होर सारी जिन्ने भी पंजाबी दे सुहिरद पंजाबी दे लोग हैगे ने एक जगह दे एक मंच ते इकट्ठे कर दिते, शुरुआत इन्हां ने कीती आ। और अज जो इन्हां ने काम शुरू किया असीं 100% नाल खड़े हाँ, पॉजिटिव हंगारा साडा नाल आ, जिथे भी हुक्म होगा असीं नाल खड़ांगे। ते एक बार फिर मुबारकबाद दिंदा हाँ, मैं उम्मीद करदा वी जिहड़ा इह कार्ज शुरू होया ये दिनों दिन वधे फुले, ते अज दा जिहड़ा इह छोटे जिहे पद्धर दे उत्ते फिल्मी मेला शुरू होया, अज तों 20 सालां नूं जदों असीं इस मेले नूं देखण जाइए, ते इह मेला जां GM प्लेस दे विच होवे जां BC प्लेस दे विच होवे, मैं इही दुआरा this Barbie doll looking Indian woman named Kapoor, right? And so that's my name. She spells it wrong. E-E-N-A-I-N-A. So I just showed up and have the privilege and the pleasure of being introduced to you. I am a filmmaker from the Seattle area. I actually live in the forest, so the closest big city is Tacoma. I'm originally from Mexico, so English is my second language. There it is Punjabi and then Hindi. So if I mess up, I'm also 2 weeks in with jet lag. I just arrived from India a couple weeks ago, so please forgive me now if I start speaking Bangladeshi, so whatever that means. Let's see, as I said, I go to India because some years ago I was asked to just contribute footage to a an organization called eSkip. I'm sorry, I have nothing to show you. And what we do is try to empower people with spinal cord injuries. We have
We travel all over India to try to help people who are in need of wheelchairs, beds, posturpedic beds, sprays for bed sores and things like that. And in my travels, I happen to make some friends. So as a filmmaker, it's important for me to understand my craft by understanding people just a little bit more. And I love India. It's a place in my heart. I plan on retiring and dying there. I've had to tell my family that, so they're prepared. And making movies. As of now, I'm in the middle of writing a script that I'm hoping to put into production within the next 3 years. I will actually be working with a director that I just found out is showing his movie here called Rajiv Sharma. And have you seen the movie yet? Or Navar, huh? He and I have just hit it off just fine. I'm going to be excited to work with him. Next week, I start, I'm a DOP, director of photography. I'll be shooting my first full feature length movie, not a short, with award-winning director named Brian Perkins. And I'm really excited because it's absolutely my style, very French, chopping off heads, breaking a lot of rules. That's kind of my style. Again, thank you for letting me come. If you want to get to know me, I would love that, and allow me to slaughter up the Punjabi language. I really am trying. That would be awesome. I hope to be your friend and maybe do something in the future. Thank you. Thank you very much, Karina, and we really appreciate you coming here and sharing your story. And I can meet you. Yeah, thank you in person. Thank you. Thank you. Hurme, after you think though, just me and Hurme, after you have your inspiration. Thank you. Just me from you think of Sue, धनबाद खुलबिंदर ये सारे निकी जी आए हैं. मेरा नाम जसलीन कौर है. मेरे लिए बहुत माण वाली गल है क्योंकि इस फिल्म क्लब राही मैं बहुत कुछ सीखा जी मेरी जनरेशन में पता नहीं सी. तो मेरे लिए बहुत बड़ी ऑपरचुनिटी थी. तो अज मैं इनवाइट किया गया कि जो साडे मुख मेहमान आए हैं अज इस गैदरिंग उन्होंने इंट्रोड्यूस किया जाए. तो सब तो पहला मैं एक बहुत ही खास मुख मेहमान जे अब सामुख होजूद ने उन्होंने इंट्रोड्यूस करना चाहूँगी. तो उन्होंने नाम हैगा हैरी दुवेजा. हैरी दुवेजा मुंबई तो अब साढ़े मौजूद ने. ये पंजाब के लुधियाना शहर तो है. इन्हों का पिछोकड़ लुधियाना तो है. बहुत साल तो ये बॉम्बे सैटल ने. इन्होंने बहुत ही हिंदी फिल्मा के निर्माता निर्देशक रह चुके हैं. इन्होंने कुछ जिक्रयोग फिल्म इस तरह ने दिलवाले, इम्तिहान, दिल जले, दीवाने, कयामत, मैं ऐसा ही हूँ. पर जिक्रयोग है कि यह जिक्र योग है कि पंजाबी दे विच यह बहुत ही वड्डी सब तो महंगी फिल्म लैके आ रहे हैं. फिल्म का नाम है चार साहिबजादे. तो साडे हिस्टरी नाल जुड़ी हुई फिल्म है यह. जिदा कि मैं क्या सब पंजाबी सब तो महंगी तो पहली 3D जिन्होंने पंजाबी त्रै भवन कह सकते हैं 3D एनीमेटेड फिल्म है. तो कुछ महीनों में साढ़े सामने आऊगी. मेरी हैरी दुवेजा जी नूं बेनती है कि उस स्टेज पर आके ऑलरेडी आ चुके हैरी थैंक यू. तुसी अपने शब्दों में माँ बोली बारे ते अपने फिल्मी सर्कल बारे सानू कुछ दस्सो. इन्हां दी फिल्म दी ट्रेलर का प्रीमियर सी हुणी चलावांगे आफ्टर. थैंक यू. Awesome.
साहब बिल्कुल है। मैं बहुत खुश हूँ कि पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री की जा रही है और फेस्टिवल अंतर्राष्ट्रीय पंजाबी फिल्म फेस्टिवल किया जा रही है। पीपल जो है एंड आई थिंक बड़ा ही वजिया काम कर रहे हैं कि there is always a beginning to a good deal and I think this is taking out a very very good deal jidde naal ki I think bahut sare youth ko bhi jidde attract honge agar ede naal kuch competition bhi rakhi jave te jidde youngster hege hain aaj kal film banaun da jidda zariya hai bada saukha ja ho gaya har nyane kol ek camera hai ja har nyane kol ek thought process hai ja lekin mainu nahi samajh aa rahi ki main bana ke karanga ki hai kal ja puga ta dosta yaar to sab log pe और अगर अभी इस तरह कोई सिंगर बनाइए जो कि शॉर्ट फिल्म बना के कुछ किया है तो माशाल्लाह जो आई प्रॉमिस यू मैं इस चीज़ बाद में देखा देने का हूँ कि काटो काटिंग का यू विल हैव टू चूज की काटो सौ से थ्री फिल्म आनी है मैं समझ आएंगे दिखाओ जगह दर पर दैट विल इनकरेज दी यंगस्टर्स टू कम विद द थॉट प्रोसेस जरा जो ना सर आज की चाहिए जरा पटरा का इशू है या फीमेल सोसाइटी का इशू है जो किन्ने भी इशू है ਉਹ ਯੂ ਕੈਨ ਆਲਵੇਜ਼ ਸਟਾਰਟ ਦਿਸ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਇਸ਼ੂ ਲੈ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੇ ਤੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਆਲ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਚੈਨਲਾਈਜ਼ ਪ੍ਰੋਬਬਲੀ ਇਨ ਯੀਅਰਸ ਟੂ ਕਮ ਆਰ ਫੈਸਟੀਵਲ ਵਿਲ ਬੀ ਨੋ ਪਲੇਸ ਟੂ ਸਿਟ ਹੇਅਰ ਦੈਟ ਆਈ ਹੈਵ ਟੂ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਇਨ ਆਰਗਨਾਈਜ਼ ਸਮਥਿੰਗ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਬੀ ਦੀ ਫਿਊਚਰ ਆਫ ਦਿਸ ਸਕੂਲ ਐਂਡ ਮਾਈ ਹਾਰਟਫਲ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਵਿਲ ਬੀ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ ਟੂ ਯੂ ਟੂ ਬੀ ਬਾਈ ਐਂਡ ਰਿਵੀਅਰ ਆਲ ਯੂ ਪੀਪਲ ਦੈਟ ਆਰ ਇਨ ਦੈਟ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮੱਚ ਫੋਰ ਆਲ ਯੂ